Okay, so let me record this particular session, and this is I'm going to give you group task of HPCL, and first I'll be showing you this task, and then you will be introducing the task to others. In the introduction, you have to tell what is the task to others, and then you have to give some direction to the discussion, right? And I'm going to give you feedback for that. So here it comes on your screen, the task, and let's start now going for this. Please go through this particular task for a couple of minutes and then we participate. Okay, so I think now one by one we can start the introduction. So anyone can come forward and start the introduction. Anyone can come. Sir, can I start? Yeah, you can start. Okay, so good afternoon, everyone. We have a topic in front of us that we have to, there are a few health activities like role of diet, vaccination, exercise, and immunization. And we have to prioritize them in different age category people. So there are five age category people, like infant, young adult, and old age, and also a new mother category is also there. We have to discuss this, prioritize our health activities according to this, and at the end we have to also provide ideas for awareness and implementation of health activities. So now I open the house for discussion. Next. Okay. Anybody next who wants to introduce? Yes, sir. Good afternoon, friends. My name is Neeraj, and I take the opportunity to initiate the discussion today. Friends, the topic for the group discussion is health for all. In this case, we have different health activities such as immunization, role of diet, vaccination, and exercise. And there are different categories which is infant, young people, adult people, old age, and new mother.
So we have to give the different health activities to the different age categories, and we have to also tell what activity are suitable for them. And at the end, we have to provide the awareness and implementation of healthy activities. So in my view, first we have to focus on the infant and then new mother. Now I am opening the house for the further discussion. Thank you. Good afternoon, everyone. My name is Akash Mehta, and I thank you for giving me a chance to introduce you to today's group task. And today's group task is about health for all. We have four types of health activities: immunization, role of diet, vaccination, and exercise. And we have to prioritize the health facilities for a different group of people, such as infant, young children below 18, adult above 18, old age people, and new mother. And we have to also discuss about what kind of health facilities should be given to, like, suggested to these group of people. And the second task we have is we have to also provide ideas to spread awareness about the implementation of healthy activities. So we can think of what are the group which needs a specific type of activities which is required to the growth of that particular person. And so I open the house for the discussion. Thank you. Hello, friends. In the group task given, we have a set of health activities. There are four health activities: immunization, role of diet, vaccination, and exercise. So our task is to prioritize the different health activities for five sets of person given in this task. And also we have to suggest some awareness and implementation of these activities. And further, we may add also some health activities depending on the situation. Okay, thank you. गुड आफ्टरनून एवरीवन. यहाँ पे चार हेल्थ एक्टिविटीज मेंशन्ड है: इम्यूनाइजेशन, रूल ऑफ डाइट, वैक्सीनेशन और एक्सरसाइज. और इन्हें हमें प्रायोरिटाइज करना है पांच अलग अलग एज कैटेगरीज में, जो कि हैं इन्फेंट, यंग जिनकी एज 18 से कम है, और एडल्ट जिनकी एज 18 से ज़्यादा है, ओल्ड एज, और एक न्यू मदर. तो पहला प्रायोरिटाइजेशन है, उसके लिए हमें एक डायरेक्शन में इस तरह से सोचना चाहिए कि बॉडी की और जो मेंटल हेल्थ है दोनों को ध्यान में रखते हुए हम इसकी जो डिस्कशन है वो आगे के लिए प्रोसीड कर सकते हैं. और एक टाइम पीरियड के साथ कि कौन से टाइम पीरियड में किसको क्या रिक्वायरमेंट होगी, इस डायरेक्शन में हम सोचते हुए फर्स्ट पॉइंट पे हम डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं. दूसरा जो पॉइंट है, प्रोवाइड द आइडियाज फॉर अवेयरनेस एंड इम्प्लीमेंटेशन ऑफ हेल्दी एक्टिविटीज. तो इसके लिए हमें जो डायरेक्शन होनी चाहिए अकॉर्डिंग टू मी, कि जो अवेयरनेस है, जो इम्प्लीमेंटेशन है, वो एकदम रूट लेवल तक पहुंच पाए. कोई भी चीज जो भी गवर्नमेंट द्वारा या फिर जो भी चीजें पॉलिसीज चलाई जाती हैं वो एकदम ऊपर लेवल ऑन, मतलब बस पेपर में ही रह के ना रह जाए, हमें इसे एकदम रूट लेवल तक पहुँचाना है. तो आई थिंक this would be our discussion, this would be the process of our discussion. So I want your all valuable thoughts about this topic. Thank you. Good afternoon, friends. I take initiative to start the group task. Group task topic given to us, that different health activities are given to us. That activities are immunization, role of diet, vaccination, and exercise. We have to prioritize these health activities according to the different age groups given to us. First is infant and new mother को हम एक group में रख सकते हैं, क्योंकि जो infant है वो directly dependent होता है new mother पे. जो भी supplement new mother को दिया जाता है वो infant को directly affect करता है. और यंग एज और अडल्ट और ओल्ड एज हैं, उनकी ग्रोथ और जो फिजिकल ग्रोथ है या मेंटल ग्रोथ है वो कैसे टेक प्लेस करती हैं, उसके अकॉर्डिंग हम डिफरेंट एक्टिविटीज को प्रायोरिटाइज कर सकते हैं. और फर्दर हमारा है कि हमें अवेयरनेस और इम्प्लीमेंट भी करना है डिफरेंट एक्टिविटीज को. उसके लिए हम गवर्नमेंट क्या पॉलिसीज लेकर आ रही हैं डिफरेंट लेवल पे, और पीपल्स के अमंग हम अवेयरनेस कैसे कर सकते हैं वो भी देखेंगे. इन दिस मैनर वी प्रोसीड करेंगे. नाउ आई ओपन द हाउस फॉर द ग्रुप टास्क. Okay, good afternoon, friends.
Thank you for gathering here today for discussing the group task. Here the task suggests that there are some mentioned about some health activities have been mentioned, and there are different age categories or group of people also have been listed down. We have to prioritize the health activities according to the different age groups. So what we have to do is now we can discuss about what are the problems that these age groups, different age groups are facing, both mentally as well as physically. On this basis, we can assign the health activities. And also for the awareness purpose, we can adopt both modern method as well as traditional, as we can both aware the rural as well as the urban classes. So I open the house for discussion. Let's start discussing on this topic. Good morning, friends. My name, the topic given for our discussion today is for health for all. So some health activities are mentioned to us, and we have to prioritize according to different age groups. So like according to different age groups, we can differentiate how they are facing their some issues in like how they have to manage it. And in awareness class, we can focus on how both rural and urban areas. So I open the discussion for all. Thank you. Okay. So, hello. I think everybody has introduced. Sir, main ek reh gaya. Go ahead. Good morning, friends. I take the opportunity to initiate the discussion. Friends, our topic is about the health activity. We have different group of people, and like infant, mothers, and teenagers, and the young people. We have to prioritize them according to their health activities, health conditions. And we have given different health activities, and so we have to choose which one is suitable for whom. And friends, in my opinion, we should consider the first whom, which are more risk to the diseases and infection. And in the meantime, we have also create awareness and give the idea how we can implement them. Thank you. Okay, everybody has done? Okay, so now we entering into the second part, which is a discussion part among all of us. In this part, try to discuss with others and make sure that you are not crossing others unnecessarily, listening to others and taking their opinions and points. Go in that particular direction. Now I open the house for discussion among all of you. Please start it now. Yeah. So okay. सबसे पहले जैसे अपने इसमें priority करनी है हमें, तो जैसे हम सबसे पहले जैसे हम priority कर रहे हैं infants को and then हम new mothers को. So infants को अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले हमारे vaccination और this immunization आ जाता है. Then mothers के लिए हमारे पास diet और exercises आ जाती है. Then उसके बाद अगर हम prioritize करते हैं old age वाले को लोगों को तो नहीं नहीं पहले एक बार में एक ही को जैसे first हम लोग infants को prioritize कर रहे हैं तो हम चाहते हैं कि जितना members हैं इसमें सब अपना view करें. उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप में बढ़ेंगे. तो सबसे पहले अगर हम इन्फेंट की बात कर सकते हैं, जैसे यहां पे फर्स्ट हम लोग इन्फेंट को प्रायोरिटाइज करते हैं. एक्टिविटी के लिए एक कैटेगरी को पहले सिलेक्ट करना चाहिए. जैसे कि फ्रेंड्स हम इन्फेंट और न्यू मदर को एक कैटेगरी में डाल सकते हैं, क्योंकि इन्फेंट को हम अलग से तो कोई डाइट दे नहीं सकते हैं, वो डायरेक्टली डिपेंडेंट होता है न्यू मदर पे. तो जो सप्लीमेंट या डाइट हम मदर न्यू मदर को देंगे वो डायरेक्टली इफेक्ट करेगी उसको इन्फेंट को. Yes, इन्फेंट ज्यादा प्रोन होते हैं डिजीज के लिए, वायरस बैक्टीरिया के लिए. तो स्टार्टिंग में जैसे पोलियो हो गया या फिर इम्पोर्टेंट वैक्सीन उन लोग को ज्यादा देना चाहिए, और यंग और एडल्ट को एक्सरसाइज ध्यान दे. इन्फेंट जो है वो अभी जस्ट नवजात की हालत, न्यू मदर
न्यू मदर डाइट की रिक्वायरमेंट अलग होगी, जबकि इन्फेंट पूरी तरह से मदर पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो हम जैसे इम्यूनाइजेशन के लिए हम कुछ भी नहीं कर सकते इन्फेंट के लिए, बट वैक्सीनेशन कर सकते हैं, लेकिन जैसे उनकी प्रॉपर मसाज वगैरह भी होनी चाहिए, जैसे प्रॉपर अगर उनके फ्लेक्सिबिलिटी बॉडी के डेवलप कर सके और उनको लाइक ज्यादा से ज्यादा मदर के साथ रहने का मौका मिले। तो मदर्स के लिए हम देख सकते हैं कि मदर्स को स्लीपिंग टाइम भी ज्यादा चाहिए, क्योंकि वो लाइक है तो उनको स्लीपिंग टाइम चाहिए, उनको मेंटल प्रॉपर डाइट वगैरह चाहिए। प्रॉपर डाइट में क्या होता है कि जो न्यू मदर है उसमें आयरन और कैल्शियम की कमी हो जाती है, तो वो सप्लीमेंट भी हम इंक्लूड कर सकते हैं। ट्रेडिशनली हमारा क्या होता है कि बिफोर द डिलीवरी ऑफ द इन्फेंट देर आर प्रीपार्टम केयर्स दैट हैव बीन टेकन फॉर द न्यू मदर्स एंड देर आर पोस्टपार्टम केयर्स एज वेल। दिस इंक्लूड बोथ डाइट एज वेल एज सम काइंड्स ऑफ लाइट एक्सरसाइजेस लाइक योगा और समथिंग। दिस विल प्रोवाइड अ मेंटल बैलेंस टू द मदर एज वेल। Okay, so now so everyone agrees that a good diet will be most important for the new mother, right? Yeah, yes. Yes, and diet. Proper पूरा बेबी का हेल्थ मदर का डाइट डिपेंड करता है, क्योंकि हम लोग एवरीवन तो प्लस डाइट नहीं कर सकते। न्यू मदर आल्सो बी मस्ट फॉर द न्यू मदर। न्यू मदर्स की इम्यूनिटी भी बहुत कम हो सकती है, इसके लिए इम्यूनाइजेशन को भी हमें प्रायोरिटी देना पड़ेगा। बहुत इम्यूनाइजेशन देन वी हैव टू कीप डाइट देन एक्सरसाइज। मदर कोई बीमारी से इंफेक्ट नहीं हो, अगर मदर का कोई प्रॉब्लम हो इंफेक्शन जैसे तो बच्चे को भी हो सकता है, इसलिए हाँ मदर को इम्यूनाइजेशन या वैक्सीनेशन जो भी जरूरत पड़े हम लोग को करना चाहिए। और न्यू मदर की डाइट भी इम्पोर्टेंट है, उसके बाद एक्सरसाइज भी और और फ्रेंड्स अवेयरनेस के लिए हम साथ साथ में अवेयरनेस भी पे फोकस करना है। तो अवेयरनेस के लिए जैसे रूरल एरिया में क्या होता है, अवेयरनेस के बाद में करेंगे, अवेयरनेस को लास्ट में करेंगे। अब हम ओल्ड एज की बात कर सकते हैं, ओल्ड एज पीपल के लिए भी क्या इंपॉर्टेंट है। थर्ड नंबर पे हम लोग ओल्ड एज की बात कर सकते हैं। ओल्ड एज इम्यूनिटी कमजोर हो जाती है, एक्सरसाइज की भी ज्यादा जरूरत होता है और प्रॉपर डाइट की भी ज्यादा जरूरत होता है। ओल्ड एज के लिए लाइट फूड की ज्यादा जरूरत होती है, जैसे कि दलिया वगैरह दाल है वो ज्यादा जरूरत होती है। ओल्ड एज में भी हम ये कर सकते हैं कुछ है तो मन, बट लाइट फूड ना बोल के हम डाइट पे फोकस कर सकते हैं। और बिकॉज मेजोरिटी ऑफ इंडियन जो डाइट होता है उसमें प्रोटीन का प्रोटीन मैक्रो न्यूट्रिएंट मिसिंग होता है, तो हम लाइट फूड ना लेके बैलेंस डाइट पर फोकस ज्यादा करेंगे तो अच्छा रहेगा शायद। ओल्ड एज पीपल को हम लोग सभी डाइट नहीं प्रोवाइड कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे भी बीमारी होते हैं उनके जो मतलब जैसे खाना से किसको परहेज करना है तो सभी खाना नहीं दिया जा सकता है, जैसे कोई डाइजेशन प्रॉब्लम है जैसे उसको मीठा चीज से परहेज करना पड़ेगा, और हर डाइट हम लोग बूढ़े लोग को नहीं दे सकते हैं। और इंडियन एक्सरसाइजेस की तरफ हमें मोटिवेट करना पड़ेगा। यस यस, क्योंकि उनको सिटिंग हॉर्स ज्यादा होते हैं, वो एक जगह पे ज्यादा देर तक बैठे रहते हैं, वो मूवमेंट कम होता है, तो एक्सरसाइज ज्यादा हेल्प करेगा। आई थिंक इमोशनली उनको प्रॉपर ट्रीटमेंट भी मिलना चाहिए, लाइक उनको लोनलीनेस फील नहीं होना चाहिए, उनसे बात करते रहना चाहिए, क्योंकि इसमें दूसरा भी एक चीज मेंशन है कि हेल्थ एक्टिविटीज इसके साथ साथ हम और क्या ले सकते हैं, तो उसमें हम ये देख सकते हैं कि उनको अगर थोड़ा सा गार्डनिंग में इंटरेस्ट करवा दे कि गार्डनिंग वगैरह में इंटरेस्ट है, या फिर हम जैसे पेट थेरेपीज भी होती है कि घर पे कोई पेट ला दे तो उनके साथ वो लाइक फील कर जाते हैं। माय ओपिनियन मेंटल हेल्थ बहुत जरूरी है, नॉट ओनली दैट इंडियन गवर्नमेंट आल्सो प्रमोटिंग द मेंटल हेल्थ के लिए अपन लाइट एक्सरसाइज एंड योगा करवा सकते हैं उनको। जैसे कि ओल्ड एज के लिए ओल्ड एज सम्मान निधि योजना है जिसमें कि पर मंथ 2200 रुपीज दिया जाता है, तो वो हम उनकी डाइट प्लान में इन्वेस्ट कर सकते हैं। ओल्ड एज क्लब्स, मतलब उनके जो आसपास में जितने सारे ओल्ड एज लोग होंगे उनका एक क्लब
ज्वाइन करा सकते हैं, तो वो लोग अपने एज माइंड अपने एज के लोगों के साथ मिलेंगे तो ज्यादा मतलब उनका एक्सचेंज ऑफ आइडियाज होगा, तो मतलब मेंटल हेल्थ भी आल्सो उनके उनके डाइट में हम फ्रूट और जूस इंक्लूड करवा सकते हैं जो कि ओल्ड एज के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, लाइक फ्रूट जूस एक्सेट्रा, ये उनके हेल्दी हेल्दी डाइट के लिए बहुत यूजफुल होगा। जो जो मेंशन है हमें उन्हीं में कैटेगराइज करना है, तो नहीं ऐसा नहीं है उसमें, उसमें उसमें एक चीज और मेंशन है कि हेल्थ एक्टिविटीज हम कुछ आइडियाज भी हम आइडियाज भी दे सकते हैं, वो फोर तो इंपॉर्टेंट है ही है, उसके अलावा भी हम इंपॉर्टेंट दे सकते हैं। तो जैसे हम लोग ये ओल्ड एज पीपल के लिए ऋषभ व्हाट वी कैन डू इज वी कैन मेंशन देम सेपरेटली, इस चार प्रायोरिटाइजेशन ना करके हम सेपरेटली मेंशन कर सकते हैं ड्यूरिंग आवर कंक्लूजन कि वी हैव आल्सो टेकन केयर ऑफ देयर मेंटल हेल्थ एज वेल। No, but we can discuss it in the same page. No, why we are discussing the conclusion? We have so much to discuss. I think if we conclude one by one health activities to different person, it will be useful for all. हाँ वही मैं कह रहा हूँ कि अलग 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 एज ग्रुप के लिए हम एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। जैसे हमने एक्सरसाइज के बारे में अगर बात करें तो वो यंग पीपल के लिए रहेगा और एडल्ट के लिए रहेगा। जैसे की डाइट तो सबके लिए इम्पोर्टेंट है, तो फर्स्ट पे हम डाइट को रख सकते हैं और ओल्ड एज के लिए सेकंड पे हम एक्सरसाइज को रख सकते हैं। ऐसे करके हम अगर हम पहले हम लोग हेल्थ एक्टिविटी को प्रायोरिटाइज नहीं कर सकते, राइट? हम लोग हेल्थ एक्टिविटी को प्रायोरिटाइज नहीं कर सकते क्योंकि किसी के लिए वैक्सीनेशन ज्यादा इम्पोर्टेंट है, किसी के लिए एक्सरसाइज ज्यादा इम्पोर्टेंट है। हमें यहाँ पे टास्क दिया गया है कि एज ग्रुप को प्रायोरिटाइज करना है कि किसे हम पहले हेल्थ फैसिलिटीज प्रोवाइड करेंगे, और जो कि हमने शायद जैसे हमने फर्स्ट रखा है पहले अपने को ये प्रायोरिटाइज करने ग्रुप ऑफ पीपल को, और यस ग्रुप को करना है, हेल्थ एक्टिविटी को करना है पहले कौन कौन से इंप्लीमेंट करते हैं। हमने दो तो डिस्कस कर लिया ना, इन्फेंट मदर एंड ओल्ड एज, नाउ एडल्ट्स की भी बात लेस देन 18 पीपल की बात करते हैं जो लोग ज्यादा एक्टिव रहते हैं क्योंकि उनको ज्यादा उनके स्किल्स वगैरह मतलब कॉग्निटिव स्किल्स उस समय बहुत जल्दी डेवलप हो जाती है, तो उन चीजों का ध्यान रखने के लिए उनके डाइटिंग बहुत जरूरी है, तो उनको फूड प्रॉपर टाइम टू टाइम मिलना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि लंच हो गया बस डिनर हो रहा है, ऐसा नहीं, छोटे टाइम बनाना चाहिए, जैसे दो दो घंटे में कुछ ना कुछ खाने को मिल रहा है इस टाइम। जैसे कि लेस देन 18 एज होते हैं उसमें क्या होता है जो फिजिकल और मेंटल ग्रोथ है वो इसी एज में टेक प्लेस करती है ज्यादातर, तो हमें फ्रूट जूस ऐड कर सकते हैं और होल ग्रेन्स होते हैं जो अंकुरित दाने उनको इंक्लूड कर सकते हैं उसमें जो लेस देन 18 है उनके लिए। सबसे बड़ा फैक्टर मेजर मसल डेवलप यही रीजन में यही एज ग्रुप में मसल डेवलप करता है, उसके लिए हम प्रोटीन इंटेक भी बढ़ा सकते हैं। yes, yes. और हमें सब की तरफ हमें मोटिवेट करना पड़ेगा क्योंकि क्या होता है ना एक एज के बाद लोग वो लोग मतलब नकरी करने लग जाते हैं कि हम ये चीज नहीं खाएंगे वो चीज नहीं खाएंगे, तो उस टाइम हमको सब चीजें खिलानी चाहिए उनको, सारी चीज हमारी ऐड होनी चाहिए उसके अंदर इस समय। एक्चुअली फ्रेंड्स आल्सो मेंटल एबिलिटी को बढ़ाने के लिए हम उसमें कुछ ऐड कर सकते हैं लाइक ड्राई फ्रूट्स और समथिंग मतलब ज्यादा, और जो लेस देन 18 जो अपना टाइम स्पेंड करते हैं वो मैक्सिमम घर पे या फिर स्कूल में ही होता है, तो हमें जो पेरेंट्स हैं उनको अवेयर करना चाहिए ज्यादा, और जो स्कूल एरिया है वहाँ पे भी हमें रिलेटेड टू हेल्थ एक्टिविटीज अवेयरनेस आउटडोर एक्टिविटीज और जैसे उनको डांसिंग में भी डांसिंग वगैरह भेज सकते हैं, स्विमिंग वगैरह भेज सकते हैं, या फिर म्यूजिक वगैरह में आर्ट वर्क वगैरह में ड्रॉइंग वगैरह में, तो उनको उनसे उनसे इसकी लाइक थिंकिंग एबिलिटी डेवलप होती है ज्यादा से ज्यादा। आई हैव अ क्वेश्चन, आई हैव अ क्वेश्चन रिगार्डिंग कर लेते हैं कौन सी हेल्थ एक्टिविटीज किन ग्रुप के लिए अच्छी रहेगी, तो फॉर इन्फेंट एंड न्यू मदर के लिए हम लोग रोल ऑफ डाइट एंड इम्यूनाइजेशन रख रहे हैं, फॉर यंग के लिए हम लोग रख रहे हैं रोल ऑफ डाइट अभी तो हम लोग यंग एज लेस देन 18 पे है ना, पूरा कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद 18 है एक लास्ट और बच गया एडल्ट्स के लिए।
और यंग नहीं एक और पॉइंट है इसमें जो लिस्ट उनको सोशल मीडिया से जुड़ सकते हैं क्योंकि सोशल मीडिया मेंटल बहुत हेल्थ प्रॉब्लम करता है और बाकी उस टाइम पे जैसे ऋषभ ने बोल रहा था कि जैसे सिंगिंग डांसिंग ये सब के लिए भेज सकते हैं ताकि उन लोगों का भी जो आर्ट होगा इम्प्रूव होगा और सोशल मीडिया से भी दूर रहेंगे मेंटल हेल्थ भी सही रहेगा और एक यंगर एडल्ट के लिए मैं एक चीज करना चाहूंगा कि दे गेट एडिक्टेड टू बैड थिंग्स लाइक स्मोकिंग लाइक टेली मेडिसिन सेंटर फॉर हेल्थ प्रॉब्लम्स सो वी शुड सजेस्ट दोज एक्टिविटीज व्हिच आर अंडर रनिंग इंडियन गवर्नमेंट लाइक इंडियन गवर्नमेंट हैज प्रमोटेड टेली मेडिसिन सेंटर फॉर हेल्थ मेंटल प्रॉब्लम्स सो वी शुड प्रोवाइड दोज लिंक्स थ्रू सोशल मीडिया and we should also provide some banners and poster to increase the health awareness yes and greater than agar hum 18 ki baat karte hain to us samay mein kya hota hai na career ki bahut zyada logo ko rakhti hai like colleges wagera ki to unme stress level bahut zyada hota hai mental stress level to us samay unko zyada se zyada like meditation energetic food ki zyada requirement hoti hai us time pe transition hum log ke liye hum log yoga aur exercise pe zyada exercise mein hum yoga meditation ko zyada se zyada involve kar sakte hain yeah एंड रिग्रेस एक्टिविटीज जो होती है थोड़ी सी जैसे रनिंग वगैरह में उनको ज्यादा इन्वॉल्व रखना चाहिए अपने आप को जिम वगैरह या फिर जिम एक्सरसाइज के लिए जिम वगैरह होना चाहिए प्रॉपर टाइम पर फूड लेना चाहिए उनको और जितना हो सके उतना इन लाइक जो गलत आदतें होती हैं वो बहुत जल्दी रखती हैं उस एज में तो उन चीजों का ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है उनके लिए हमें अवेयर करना पड़ेगा उनको जैसे कि स्मोकिंग हो गया ड्रिंकिंग हो गया ड्रग्स वगैरह हो गया इट इज वेरी कॉमन इन यंग एज एडल्ट्स टुडे तो फिर इसके लिए हमें उन्हें जल्दी अवेयर करना पड़ेगा इसके लिए क्या क्या लूप होल्स हो सकते हैं कॉलेज में है या 18 के बाद जो भी कॉलेज में है या जॉब पे है वहाँ पे हम लोग सेल्फ अवेयरनेस प्रोग्राम चला सकते हैं ताकि जो भी ये सिगरेट स्मोकिंग ड्रिंकिंग अल्कोहल ये सब उसको छोड़ सकें बाकी गुड हैबिट को अपना सकें मैक्सिमम लोग बाहर रहते हैं उस टाइम में ग्रेटर देन 18 एज में जैसे कि वो पीजी एरिया में रहते हैं जैसे तो हम पीजी वालों को भी इंक्लूड कर सकते हैं कि वो ज्यादा मसाला का वो फूड प्रोवाइड ना करे उससे डाइजेशन प्रॉब्लम भी आ सकती है ऑल्सो हम लोग उन्हें ये सपोर्ट कर सकते हैं कि वो डिफरेंट स्पोर्ट्स एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर सके वो डेली एटलीस्ट वन स्पोर्ट खेले जैसे कि क्रिकेट हो गया फुटबॉल हो गया ऐसा कुछ जैसे कि उन्हें एक्सरसाइज में और ओवरऑल हेल्थ में बहुत फायदा मिलेगा जो एडल्ट ग्रेटर देन 18 है उस पे हम लोग को दो चीज पर सिर्फ फोकस करना चाहिए एक्सरसाइज एंड योगा और रोल ऑफ डाइट बाकी इम्यूनाइजेशन और वैक्सीनेशन उतना इम्पोर्टेंट नहीं है जब तक कोई पेंडेमिक नहीं है Like yeah. I have a question regarding immunization. That we should keep as a note. अगर कोई pandemic आया COVID के तरह, तो वो तभी vaccination is the topmost priority. COVID जैसे कोई pandemic आएगा तो सबको देना. अगर कोई pandemic आता है तब हमें COVID time में इतना infrastructure generate कर लिया है उस infrastructure का use कर सकते हैं हम vaccination के लिए. यहाँ पे हम लोग एक चीज और ऐड कर सकते हैं कि सैनिटाइजेशन और क्लीननेस का भी अवेयरनेस हम लोग चला सकते हैं फिर बाद में आ जाएंगे इस पे अवेयरनेस पे इन्फेंट के लिए हम लोग को रोल ऑफ डाइट और वैक्सीनेशन ज्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा और फिर एडल्ट के लिए हो गया योगा या जिम या स्पोर्ट्स एक्टिविटी जितना वो लोग आएंगे बाहर तो इम्यूनाइजेशन इन्फेंट के बाद हमने न्यू मदर को न्यू मदर इन्फेंट के बाद न्यू मदर इन्फेंट के लिए तो मोस्टली वो इम्यूनाइजेशन वैक्सीनेशन और रोल ऑफ डाइट ये तीन चीज रोल ऑफ डाइट मदर पे डिपेंड करेगी सही आएगा वो मदर से आएगा और कुछ चाहिए होगा तो लैक्टोज पाउडर वगैरह वो नहीं नहीं मदर के लिए जैसे डाइट में जो कि बेबी को दिया जाता है रोल ऑफ डाइट मदर पे डिपेंड करता ही है मदर को स्ट्रेंथ दिया जाता है वैक्सीनेशन था सेकंड इन्फेंट और जो ये न्यू मदर है उनकी अवेयरनेस के लिए रूरल एरिया में जो आशा वर्कर्स होती हैं या फिर हेल्थ केयर डिपार्टमेंट होता है जो ज्यादा एंटिटी होता है तो उसको इनको इंक्लूड कर सकते हैं अवेयरनेस के लिए देखेंगे कि और ज्यादा इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं इनको और मैं न्यू मदर के लिए बोलना चाहूंगा आप सब लोग ने शार्क टैंक इंडिया देखा होगा पिछले साल वहां पे एक कंपनी आई थी नुस्का करके वो स्पेशली जो मतलब उनका बिजनेस है वो प्रीपार्टम और पोस्टपार्टम केयर टेकिंग है मदर न्यू मदर के लिए इट वाज आल्सो ए वेरी गुड अवेयरनेस प्रोग्राम तो ये अभी हम जो दादी के नुस्खे नानी के नुस्खे होते हैं ना तो वो हमारे ट्रेडिशनल जो
पिछले वाला पहले हम फॉलो करते थे ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी टाइम, तो इसको भी हम फॉलो करें तो बहुत अच्छा रहेगा। यस गुड सजेशन। उसके बाद हम ओल्ड एज पे कंसीडर करते हैं, वो के लिए सिंपल एक्सरसाइज जैसे वॉकिंग या जॉगिंग हो गया, फिर ज्यादा सोशलाइजिंग एक्टिविटीज वो लोग के लिए जैसे पेट केयर में या फिर उन लोग का एक अपना क्लब हो गया, तो वहाँ वो लोग जितना एक्टिविटी पार्टिसिपेट करेंगे उतना सही रहेगा वो लोग के लिए। उसके बाद हेल्दी डाइट थिंग। Now we should focus on ideas and awareness also because we can conclude in last of everything, but we should first we are focused. awareness के लिए हम लोग social media, electronic media, print media, newspaper ये सब का भी हम लोग use कर सकते हैं। वहाँ पे जैसे जो भी government का program आ रहा है उसमें advertise कर सकते हैं ताकि लोग aware रहें कि क्या करना है क्या नहीं करना है। कोई भी ऑर्गेनाइज प्रोग्राम हो उसमें टैगलाइन का काफी इंपॉर्टेंस है। फ्रेंड्स न्यू मदर के लिए जो गवर्नमेंट की स्कीम है मातृत्व योजना जिसमें कि 5,000 rupees प्रोवाइड करवाए जाते हैं न्यू मदर को, और जो बीपीएल फैमिलीज हैं उनको 21,000 rupees प्रोवाइड करवाए जाते हैं, तो वो भी इंक्लूड कर सकते हैं, क्या पता लोगों को नहीं पता हो अवेयरनेस प्रोग्राम में। So we should introduce the government scheme to the people, right? और कर सकते जैसे स्कूल या स्कूल में हम लोग रख सकते योगा प्रोग्राम, तो उसको इंप्लीमेंट अगर करेंगे तो योगा से ज्यादा बेनिफिट होगा। Yeah, I'm telling that on holidays like on Saturday and Sunday we can organize some events inside the campus, so they will join and enjoy also. और हम कैंप वगैरह भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, लाइक गवर्नमेंट की हेल्प ले सकते हैं या फिर एनजीओ के हेल्प ले सकते हैं, कैंप हेल्थ कैंप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं जहां पे अपन अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं। तो वो एक जैसे स्कूल में मिड डे मील का प्रोविजन है तो वो इफेक्टिव मैनर से ऑफिसेज में, तो ये सब जगह वी विल इंक्रीज द पार्टिसिपेशन बाय यूजिंग सोशल मीडिया एंड बैनर्स एंड पोस्टर्स लाइक दैट। और जैसे हम कम्युनिटीज रहेंगी मतलब गली मोहल्ले में यंग पीपल के लिए हम स्पोर्ट्स एक्टिविटीज का स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन का मतलब रेगुलर ये करते रहे मतलब आयोजन करते रहे तो अच्छा रहे। और एक और हम कर सकते हैं मैराथन ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइज कर सकते हैं हमारी, जैसे हर महीने अगर मैराथन हम कंडक्ट करते हैं तो उसमें बहुत काफी सारे लोग आते हैं तो प्राइजेस वगैरह भी रहते हैं, तो उससे ज्यादा इन्वॉल्वमेंट भी रहता है लोग। मैराथन हो गया, साइक्लोथन, साइकिल वाला साइक्लोथन हो गया, ये सब। और जैसे आजकल बहुत सारी मेट्रो सिटी में पॉल्यूशन एक बहुत बड़ा कारण हो गया, एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन, तो इन सब चीजों पे भी हम लोग उनका ध्यान फोकस करा सकते हैं। बिकॉज लाइक दिल्ली में भी काफी ज्यादा पॉल्यूशन रहती है, तो वहाँ पे हम लोग प्रमोट कर सकते हैं कि आप मास्क पहनकर ही बाहर निकलें, तो दिस काइंड्स ऑफ थिंग्स विल बी यूजफुल आल्सो। और रूरल एरियाज में क्या होता है थोड़ा अवेयरनेस कम होता है, तो लोगों को जैसे डोर टू डोर जाके हम जैसे अगर पोलियो की दवाई देनी होती है या फिर डिफरेंट मेडिसिन देनी होती है जो टीका वगैरह लगाना होता है, तो वो हम डोर टू डोर जाके दे सकते हैं उन लोगों को, जिससे उनको। एंड इन रूरल एरियाज वी कैन प्रमोट आल्सो सैनिटाइजेशन गुड इफेक्ट्स। Yes. Because sanitation is major problem in rural areas. Yes. Any other point other members like to add? नहीं बस हो गया। अगर हम आसपास के पार्क में कोई कोच या फिर ऐसा ऐसे पर्सन को लाइक अरेंज कर सके जो हमें सिखा सके, तो वहाँ डिफरेंट ग्रुप को इकट्ठा करके वो और अवेयरनेस फैला सकेंगे कि कैसे हम लोग को सही वे में एक्सरसाइज करना चाहिए या खुद का हेल्थ का ध्यान रखना चाहिए। लाइक अभी जगह जगह पे होता भी है कि मेडिटेशन सेशन सुबह शाम आसपास के एक पार्क में अरेंज करवाए जाते हैं, तो ये बहुत बेनिफिशियल हो सकता है अवेयरनेस फैलाने के लिए। आकाश से मैं एक और स्कूल में हम क्या कर सकते हैं, प्रेयर टाइम में हम इंक्लूड कर सकते हैं एक्सरसाइज का। जैसे मैं जहां रहता हूं वहां पे ओपन जिम है, मतलब पार्क्स में, तो ओपन जिम ज्यादा फायदा करेगा, जैसे कोई भी जाके पार्टिसिपेट कर पाएगा वहां पे, ओल्ड एज से यंग एज कभी भी कोई भी टाइम पे आके, तो वो एक इम्पोर्टेंट फैक्टर रहना चाहिए। ये बहुत बड़ा पॉइंट है अभिनव तुम्हारा, ओपन हाउस जिम ये अच्छा हमें इम्प्लीमेंट करना चाहिए आसपास का कम्युनिटी में। जैसे दिल्ली जैसे शहरों में क्या होता है प्रेयर फिक्स होती है, तो प्रेयर के टाइम भी हम इंक्लूड कर सकते हैं। और रूरल एरियाज में हम पब्लिक हेल्थ सेंटर्स का भी यूज कर सकते हैं अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए, वहां पर जो होते हैं लोग, तो उनके थ्रू डॉक्टर नर्सेस के थ्रू। ऑल्सो जो हॉस्पिटल्स होते हैं, लाइक हॉस्पिटल्स पे जनरल लोग जाते हैं, वहाँ पे हम लोग पोस्टर्स वगैरह या फिर जो स्लोगन्स वगैरह होते हैं उसका यूज कर सकते हैं, वो उससे काफी अवेयरनेस हम लोग फैला सकते हैं, लाइक अच्छे डाइट कैसे लेनी है, कैसे ख्याल रखने हैं यंग मदर के, लाइक दीज थिंग्स।
तो वो काफी हेल्पफुल हो सकता है लाइक स्कूल जो इलेक्टेड और जो इलेक्टेड पॉलिटिकल पार्टी होगा उस एरिया का हम उससे भी टाइप करके जो गवर्नमेंट के स्कीम्स जो है जो पब्लिक में इतने अवेयरनेस नहीं है उनके हेल्प से हम अवेयर करा सकते हैं पूरे मतलब एरिया को या इधर ब्लॉक हो गया या फिर सो गाइस मुझे लगता है अब हम ये कंक्लूड कर दिए तो क्योंकि टाइम भी अप हो गया है 20 मिनट तो कंक्लूड कर लेना चाहिए सो कंक्लूजन इज डन No, sir. Conclusion is pending. Go for it. Yes, sir. So, like we have discussed about all those topics, sir. हमने सब discuss किया. तो सबसे पहले हमने infant को रखा. Infant के लिए हमने बताया कि जैसे role of like immunization and vaccination उनके लिए ज़्यादा important होता है. And then हम आए mother के ऊपर. तो mother पे हमने जैसे बताया कि role उनके लिए diet और exercises बहुत ज़्यादा important होता है. जैसे उनके जैसे बताया कि iron and calcium उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है. और हम उनके लिए अटेंडेंट भी रख सकते हैं और मेंटल वेलबींग उनके लिए बहुत जरूरी है और रेस्ट भी बहुत जरूरी है उनके लिए तो वो हमने डिस्कस किया एंड देन हम ओल्ड एज के ऊपर आए तो उनके लिए भी हमने ये बताया कि डाइट का रोल और एक्सरसाइजेस का रोल उनके लिए भी ज्यादा रहता है सो फिजिकल एक्टिविटीज एंड मेंटली उनको ज्यादा अच्छा रखना और उनके लिए भी डाइट में इंक्लूड करना जैसे जूस वगैरह ज्यादा फ्रूट्स वगैरह ज्यादा और एक हमने डिस्कस किया कि कम्युनिटी सेंटर्स के साथ उनका ज्यादा रहना चाहिए क्लब्स वगैरह में उनका इन्वॉल्वमेंट ज्यादा रहना चाहिए और गार्डनिंग एक्टिविटीज भी रख सकते हैं और दूसरा फिर हमने बात करी लेस देन 18 वालों की तो उनके लिए भी हमने बताया कि उनका स्किल्स लाइक उस टाइम में कॉग्निटिव स्किल्स बहुत जरूरी होता है उनके लिए तो उसमें उनका ज्यादा इन्वॉल्वमेंट रहना चाहिए फिजिकल एक्टिविटीज में जैसे डांसिंग में स्विमिंग स्पोर्ट्स वगैरह में तो उनमें ज्यादा रहना चाहिए और टाइट प्रॉपर टाइम टू टाइम मिलने चाहिए ड्राई फ्रूट्स वगैरह फ्रूट जूस वगैरह वो सब एंड जितना हो सके स्क्रीन टाइम कम रहना चाहिए उसमें ताकि उनका ज्यादा से ज्यादा इन्वॉल्वमेंट आउटडोर एक्टिविटीज में हो सके एंड हम ग्रेटर देन 18 पे जब हम आते हैं तो अडल्ट्स के लिए सो उसमें हम ज्यादा बताते हैं कि स्ट्रेस लेवल उनका उस समय बहुत ज्यादा रहता है तो जितना हो सके हम योगा मेडिटेशन की तरफ जा सके या फिर और जितना गलत हैबिट्स से उनको उनको दूर रख सके तो उतना ज्यादा बेटर रहता है तो पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट उसमें ज्यादा रहता है और हेल्दी एक्टिविटीज की तरफ हम ज्यादा इन्वॉल्व रख सकते हैं एंड देन सेकेंड पॉइंट जो आया हमारा अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए तो उसमें हमने बताया कि हम प्रमोशनल एड्स का यूज कर सकते हैं और सोशल मीडिया का काफी यूज कर सकते हैं हम एंड हम मैराथन्स वगैरह कंडक्ट कर सकते हैं मंथली साइक्लोथॉन एंड मैराथन एंड काउंसलिंग सेशंस हम रख सकते हैं और डोर टू डोर हम सप्लाई कर सकते हैं जैसे जैसे मेडिसिन वगैरह जैसे रूरल एरियाज में कम अवेयरनेस होता है तो वो भी हम कर सकते हैं और ओपन जिम का एक आइडिया दिया था तो उसका भी हम इन्वॉल्वमेंट रख सकते हैं और गवर्नमेंट स्कीम्स उनको अवेयर करा सकते हैं सर ये सर दैट्स ऑल फॉर डिस्कशन ओके नीरज आप एक बार कंक्लूड करो नीरज प्लीज कंक्लूड सर मैंने पॉइंट तो नहीं लिखे हैं सर मैंने मिस कर दिए थे कुछ पॉइंट अभी ना Yes, so, जैसे कि हम लोग के पास डिफरेंट एज ग्रुप है उसके अकॉर्डिंग हम लोग को डाइट ये सब प्लान करना तो सबसे पहले हम लोग इन्फेंट के बारे में बात किए जिनके लिए रोल ऑफ डाइट वैक्सीनेशन ये ज्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा उसके बाद हम लोग डिस्कस किए न्यू मदर के बारे में न्यू मदर डायरेक्टली रिलेटेड होते हैं इन्फेंट के डाइट से सो हम लोग रोल ऑफ डाइट और उनके लिए मतलब माइल्ड एक्सरसाइज जो कि ज्यादा आम नहीं करे उनको तो वो उन लोग के लिए रख सकते हैं उसके बाद हम लोग ओल्ड एज के बारे में बात किए क्योंकि वो लोग कभी कभी मतलब लोनली फील करते हैं तो जितना वो लोग सोशलाइज करेंगे पेट एक्टिव जैसे पेट केयर में पार्टिसिपेट करेंगे या वो लोग के लिए एक क्लब हम लोग ऑर्गेनाइज करा सकते हैं तो और सिंपल एक्सरसाइज लाइक वॉकिंग या जॉगिंग भी कर सकते हैं वो लोग के लिए उसके बाद हम लोग बात किए जो लेस देन 18 ग्रुप है यंग एज वाला तो जैसे वो लोग का बॉडी बिल्ड हो रहा है और इम्यून सिस्टम भी इम्प्रूव हो रहा है तो वो लोग जितना प्रोटीन डाइट लेगा और जिम में पार्टिसिपेट करेगा तो वो उन लोग के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा और जैसे डांसिंग हो गया स्विमिंग हो गया ये सब एक्टिविटी में जितना इन्वॉल्वमेंट इंक्रीज होगा तो वो सही रहेगा वो लोग के लिए उसके बाद हम लोग बात किए एडल्ट्स के बारे में और एडल्ट्स जैसे ज़्यादा वो लोग इंक्लाइंड होते हैं सोशल मीडिया के बारे में और स्ट्रेस भी इंक्रीज होता है वो लोग को तो योगा या जिम या स्पोर्ट्स भी हम लोग कंडक्ट करा सकते हैं उसके बाद हम लोग अवेयरनेस प्रोग्राम पे बात किए तो अवेयरनेस प्रोग्राम जैसे हम लोग न्यूज़पेपर में आर्टिकल निकाल सकते हैं कि कैसे इम्प्रूव होगा वो लोग का हेल्थ उसके बाद जैसे मैराथन या फिर साइक्लोथॉन ये सब भी कंडक्ट करा सकते हैं न्यूज़पेपर में आर्टिकल निकाल के जैसे अवार्ड्स अगर अच्छा रहेगा अवार्ड प्राइज अच्छा रहेगा तो वो लोग पार्टिसिपेट भी अच्छा करेगा
और रूरल एरियाज में जहाँ नॉलेज कम होता है तो वहाँ डोर टू डोर जाके वो लोग को प्रमोट कर सकते हैं ये सब एक्टिविटीज़ के बारे में। और ओपन जिम का भी आइडिया एक हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ओपन जिम रहेगा तो लोग पार्टिसिपेट भी ज़्यादा करेंगे अगर क्लब का फीस नहीं लगेगा तो। दैट्स ऑल। ओके नाउ आकाश कैन यू कंक्लूड? यस सर। थैंक यू एवरीवन। I take the opportunity to conclude our group task. So first of all, we had to prioritize the different age group. First of all, we have put infant on the first place. After that, a new mother, and then we have old age people. Then we have people less than 18 years of age, and at last, adult people. And we have did this categorization depending upon their need of medical facilities, health facilities. For awareness, we have discussed about how we can use the social media, how we can use to spread awareness. We discussed about open gym. We can use slogans on buildings of hospitals and schools. We can use counseling sessions, and we can also introduce to government schemes. We can also arrange a marathon and cyclothon, and we can also take help of ASHA workers and Anganwadi workers to spread awareness. So thank you, that's it. Okay, now Narendra, please conclude. After having a good discussion, our team has reached on the final solution, sir. And first, we have given priority to the infant, and unka vaccination first health activity rahegi, and then we will go for mother. Mothers ke liye sir, healthy diet is must, kyunki wo indirectly baby ko affect kar rahi hai, and light exercise can be done. And third apni category rahegi old age. In old age, healthy activity and exercise are important. And the next is adult less than 18 year old, and unme sir healthy diet and exercise are compulsory. And last category is about the adult, and unke liye gym ho sakti hai, aur immunity to pehle hi unki kafi achhi hoti hai. And the awareness create karne ke liye we can collaborate with the गवर्नमेंट स्कीम्स एंड वेरियस एनजीओस, और टैगलाइन के थ्रू प्रमोशन कर सकते हैं अपने वो प्रोग्राम का, और ओपन जिम इज आल्सो वन ऑफ द गुड थिंग। थैंक यू। ओके सैमसंग, व्हाट इज योर नेम? सैमसंग, आपका नाम क्या है? सैमसंग नाम क्या है आपका? अभी आनंद सर। अभिनंद, आप भी कंक्लूड करें। यस सर। सो वी प्रायोरिटाइज द डिफरेंट हेल्थ एक्टिविटीज फॉर डिफरेंट ग्रुप ऑफ पीपल। सो फॉर इन्फेंट एंड न्यू मदर, रोल ऑफ डाइट इम्यूनाइजेशन इज मस्ट फॉर देम, एंड फॉर यंग पीपल एंड एडल्ट वी आर प्रायोरिटाइजिंग एक्सरसाइज एंड रोल ऑफ डाइट ओनली फॉर यंग पीपल, एंड फॉर ओल्ड एज वी कैन सजेस्ट सम लाइट एक्सरसाइजेस एंड द रोल ऑफ डाइट also. And for awareness program, we can reach out to them with social media, different channels like posters, banners, and also through newspaper advertisement. And to add, we can also suggest some different health activities like swimming, dancing for young people, which will be useful for their mental as well as physical health. And also we have good discussion like we can suggest open gym, swimming also. So with this, I conclude the discussion. Okay. So let me give you the feedback now. देखो जो introduction वाला feedback है ना वो मैं आपको भेज दिया है आपके group में. Yes. Yes, Neeraj, go ahead. Unmute. Yes, sir. Okay, friends. After fruitful discussion, we have find the effective solution, and the solution for the given task is, and we have prioritized first the infant children,
which are coming new to the world, where there are a lot of pollutions, lot of unhealthy conditions. So first of all, immunization and vaccination is important for them. And coming to the second category, we have put the new mother, because baby health is totally dependent on the mother health. So for mother, role of diet and exercise is very, very important. And the next, we have kept the old age people, because for the old age people, exercise and the role of diet is important, and they are suffering from many health problem. So these diets and exercise help them to recover well. And coming to next, we have kept the people, young people, which are less than 18. So for them, exercise is very important for their growth. And also we can force them to participate in the different sports activities. And after that, we have kept the adult people, which is greater than 18. So for them, exercise is a very good way. And coming to the awareness program, we can provide the open gym for all, where all group of people can participate. And we can also advertise the government scheme and the health activities related to articles related to health through the print media and the electronic media. Thank you. Okay, so I think, let me tell you, the group, I have already sent you the feedback for introduction part. So this entire group is made up of two kind of people, those who are good as of now in group task, those who need to improve. तो विश्वनाथ का लेवल ठीक है, सुमन का भी अच्छा लेवल है, ऋषभ का अच्छा है, कार्तिक भी बोल पा रहा है, दैट इज अ गुड लेवल. तो सुमन, विश्वनाथ, ऋषभ, कार्तिक, ये एक ग्रुप में है, बाकी जो है वो दूसरे ग्रुप में, उनको भी इम्प्रूव करना है. आप मान के चलो नीरज थोड़ा सा बॉर्डर पे हैं, अदरवाइज अभिनव हो गए, आकाश हो गए, नरेंद्र हो गए, सैमसंग हो गए, आपको थोड़ा तैयार करना पड़ेगा, आपको बोलने में ट्रबल आ रहा है, आपको फ्लो मेंटेन नहीं हो रहा, और आप इनपुट भी आपका उतना नहीं है, और कंटेंट एनरिचमेंट भी चाहिए. जो स्टूडेंट्स बोल पाते हैं, जैसे सुमन हो गई, ऋषभ हो गया, अभी बात कर पा रहे हैं, बोल पा रहे हैं, विश्वनाथ हो गया, उनको कंटेंट के ऊपर फोकस करना चाहिए. दैट मीन्स कुछ ऐसी बात बोली जाए जो क्रिएटिव है, और डू नॉट डिपेंड अपॉन द सोल्यूशन विच आई गेव यू, डोंट डिपेंड अपॉन दैट ओनली, दो आई गिवन द सोल्यूशन, बट थिंक बियॉन्ड दैट कि और किस तरीके से अच्छा बोला जा सकता है. इंट्रोडक्शन का एक पैटर्न होता है, यू पीपल आर टू गिव द डायरेक्शन, नॉट सॉल्यूशन. सो आई हैव मेंशन्ड इन योर फीडबैक इन द ग्रुप व्हिच आई हैव सेंट, वेयर यू आर टू, यू नो, गिव द डायरेक्शन एंड व्हेन यू आर टू गिव सॉल्यूशन. सॉल्यूशन शुड नॉट बी गिवन, डायरेक्शन शुड बी गिवन, एंड इन बिटवीन व्हेन यू आर टॉकिंग देन सॉल्यूशन शुड बी गिवन. एंड इफ यू आर नॉट गेटिंग अपॉर्चुनिटी टू एंटर इन सम टास्क, सम पीपल आर टॉकिंग एंड यू आर नॉट गेटिंग द अपॉर्चुनिटी, इन दैट केस यू आर टू यूज सर्टन लाइंस लाइक, फ्रेंड्स can you please allow me also to give my point. iska practice karo, isko likho ek line ko copy pe, aur 50 bar practice karo, so that it comes with the you know confidence. agar hindi mein bolna hai to waisa bolo ki friends kya mere ko allow karenge main bhi apna point rakhu, usko confidence ke sath bolo, itne confidence ke sath bola jaye ki agla aadmi ruk jaye aur aapko chance mil jaye. so that line you practice. friends I do not agree with you. friends may I ask you a question? friends can I ask you a question? ऐसे ये तीन चार लाइनें हैं जो आपको एंटर करने में हेल्प करेंगे, तो उनको बोलो उस एनर्जी के साथ, एंड मे बी यू कैन एंटर इनटू द थिंग्स. देन दिस इज हाउ आई थिंक दिस शुड बी डन. तो बाकी मैंने आपको दो कैटेगरीज बता दी हैं, कैसे हैं, अपना सेल्फ एनालिसिस करो, ये जीटी वगैरह जब अब अपलोड होगा तो आप इसको सुनना और अपना सेल्फ एनालिसिस करो इसमें. गॉट इट? एनीथिंग यू वांट टू आस्क और टेल नाउ? सर ये मेरा पहला जीटी था सर, तो मुझे थोड़ा फीडबैक सर अलग से आप दे दें तो. हाँ मैं वही बोल रहा हूँ, आपको सैमसंग क्या करना है, एक तो इंट्रोडक्शन का पैटर्न मैंने आपको बताया उसको सीखो, कंक्लूजन के लिए शुरू से लिख के रखना है आपको पॉइंट्स, सो दैट आप कंक्लूड कर सके. बीच में आपको कट yes, सर, मैंने लाइन से जो मैंने आपको बताया आपको कट करना है और एंटर करना है. तीसरा, आपके पास बोलने के लिए कुछ कंटेंट होना चाहिए, तो कंटेंट एनरिचमेंट करनी है. कंटेंट एनरिचमेंट कैसी होगी, जो ग्रुप टास्क हमने पहले किए हुए हैं उनको सुनो कि मैंने उसमें सोल्यूशन क्या दिया था, उसमें ऐड करो. तो ये आपको रिक्वायरमेंट है. इंट्रोडक्शन नहीं कर पा रहे हैं जो फीडबैक में दे चुका हूँ, कंक्लूजन के लिए आपने तैयारी नहीं किया था, बीच में आप एंटर नहीं कर पा रहे हैं, और आप जो बोल रहे हैं उसमें कंटेंट एनरिचमेंट की रिक्वायरमेंट है, ये है फीडबैक. तो मेरे सर पॉइंट्स उतने सही नहीं थे लगता है ना? हाँ नहीं, कंटेंट एनरिचमेंट की रिक्वायरमेंट है, पॉइंट्स अच्छे होने चाहिए, काफी अच्छे. फीडबैक नहीं, फीडबैक तो व्हाट्सएप ग्रुप में एचपीसीएल के दिया हुआ मैंने.
अभी दिया है, चेक करो उसको। आपने उसमें फीडबैक मेरा दिया है कि मैंने सॉल्यूशन दिया है, मतलब डायरेक्शन नहीं। हाँ हाँ, मेरा पॉइंट तो ये था कि पहले अपन उनको कंसीडर करेंगे जो वल्नरेबल सेक्शन है। हाँ, तो ये सॉल्यूशन थोड़ी ना हुआ। नहीं तो ये तो डायरेक्शन है, और क्या बोला था आपने? मैंने यही बोला था, ये एक ही लाइन दी थी। हाँ नहीं तो फिर तो ये डायरेक्शन भी नहीं हुई। डायरेक्शन में क्या बोला था, पूरा बोलो। सर यही कहा था कि फर्स्ट वी हैव टू कंसीडर दोज व्हिच आर क्रिटिकल और वल्नरेबल, मतलब जो हाई रिस्क पे हैं उनको पहले कंसीडर करनी है। एंड देन ये तो डायरेक्शन है, ये सॉल्यूशन नहीं है। अगर ये दिया है तो ये डायरेक्शन है। I may have missed it. दोबारा ध्यान से देखना अपना, सुनना वीडियो दोबारा और उसको चेक करना एक बार नरेंद्र। फ्लो का प्रॉब्लम है, थोड़ा फ्लो इंप्रूव करो। एनीथिंग एल्स? हां सर। सर ये कंक्लूड करने के टाइम पे अपना नोट से देख के बोल सकते हैं क्या? बिल्कुल बोल सकते हैं। सारा नोट से नहीं देखना है, रेफर कर सकते हैं नोट्स को। और बीच में अगर कोई और बोल रहा है तो पॉइंट्स तो ऐड कर सकते हैं ना नोट। बिल्कुल, पॉइंट्स तो लिखने ही हैं तभी आप कंक्लूड कर पाएंगे। यस, वो बोलता भी है क्या लिखा है बताओ। ओके, पॉइंट्स तो लिखने हैं अपने। सर कंक्लूजन में सर सारे के पॉइंट्स देना जरूरी है? नहीं, कंसेंसस बनाना जरूरी है, साथ साथ कंसेंसस बनाओ। जिसको कंक्लूड करना है वो शुरू से हर आदमी से पूछ के कंसेंसस बनाता चला जाता है, सो दैट एंड में जब वो बोले तो कोई उसको बीच में काटे ना। सॉल्यूशन मुझे सर क्या इंप्रूव करना पड़ेगा सर? नीरज आप मेरे को दिखाओ आप हैं कहां। एक सेकंड सर। हां आपका मैंने फीडबैक दिया है कि आपका फ्लो में प्रॉब्लम है, शायद स्लो है आपका फ्लो, और आपको थोड़ा ज्यादा बोलना पड़ेगा इंट्रोडक्शन में, और बीच में एंटर भी करना पड़ेगा आपको ज्यादा, और कंटेंट अच्छे कंटेंट के साथ एंटर करना पड़ेगा। सर ये फीडबैक आया नहीं है सर व्हाट्सएप से? सर कौन से ग्रुप पे नहीं मिल रहा है सर? व्हाट्सएप ग्रुप में मैं भेज चुका हूँ आपको फीडबैक, चेक करो। जो आपका एचपी से कुछ बच्चों को मिल गया है, कुछ को कैसे नहीं मिल सकता है सर? शायद उन्होंने मैं आज दूसरा ग्रुप में ऐड कर दिया लगता है। चलिए कोई नहीं, आप ऐड हो जाइए, एग्जीक्यूटिव मैडम से पूछिए आप कौन से, वो द्वारे शेयर कर देंगे आपके साथ, राइट? एग्जीक्यूटिव मैडम मुस्कान से बात कीजिए आप, राइट? एक्सक्यूज मी सर। हां जी सर, मेरा कंटेंट तो ठीक है ना, मतलब अभी ना कंटेंट एनरिचमेंट की रिक्वायरमेंट तो आप सबको है, कोई नया पॉइंट तो मेरे को नजर ही नहीं आया है। बहुत सर, ओपन जिम का लास्ट में मैं ही बोला था। फिर से बोलो। ओपन जिम वाला जो पॉइंट था वो मैं ही बोला था लास्ट। उस पॉइंट का रेलेवेंस किस तरीके से शो किया था उसको एक्सप्लेन करना जरूरी है। ओके सर। एक्चुअली क्या है, पॉइंट देने से मतलब नहीं होता है, आपको सबको कन्विंस करना बहुत जरूरी है कि पॉइंट कहाँ फिट हो रहा है। लास्ट ना वो बहुत जरूरी है। अगर कोई ऐसा पॉइंट आप बोल देंगे ना जो बाकियों को एग्री नहीं कर रहे हैं, बाकी उस पॉइंट को समझ नहीं पा रहे हैं, तो उसका रेलिवेंस नहीं होता है। यस सर। पहले समझाओ उसको पॉइंट बाकियों को, फिर उनसे कन्विंस हो जाओ। वो पॉइंट के मार्क्स तभी देगा जो तुमने पॉइंट बोला, बाकियों ने उसको अप्रिशिएट किया तब वो मार्क्स देगा, अदरवाइज नहीं देगा, और कंक्लूजन में आ जाए। यस सर, कंक्लूजन में था वैसे। नहीं पर एग्री होना सबका बड़ा जरूरी है। ओके सर, गॉट इट। चलिए वो अपना फीडबैक देखिए, और ये वीडियो में डलवा रहा हूँ अभी, इसको भी सेल्फ एनालिसिस कीजिए इसका।